Good morning, dear students. Today I am presenting a new story which is related to cleanliness. Cleanliness of our surrounding as well as our body is very important for every person. So we should wash our hands daily after and before meal. Also, we should keep our surrounding neat and clean. Throw the garbage in the dustbin because cleanliness is the first law of health. So students, let's start with a story. Cleanliness. Brush your teeth and wash your face. Have a bath on all days. Scrub your body, shoulders and toes. Wash between your nails and toes. Remember to wash behind your neck and knees. And to wipe your nose whenever you sneeze. Oh my gosh, look at you, girl. You're just like Robbie. Now listen. Little Robbie loved to play in the dirt. His mother would tell him not to play with dirt wearing clean clothes, but he would never listen. Robbie would jump into puddles, walk with his feet rubbing in sands, won't wash his hands after snacks. He comes home with ruined clothes every day. Mother said, "You will be embarrassed for this one day, remember." Robbie says he will stay clean and forgets. One day after school, the teacher said they're going to the zoo. Robbie was very excited to go to the zoo. The school bus reached the zoo, and the kids were lined up to enter. Robbie was so excited to see the cute little monkeys. But when his number came up, the gatekeeper didn't let him in. They said his clothes were too dirty. The dirt will cause infection to the monkeys. Even his teachers couldn't convince the guards. Little Robbie waited in the bus while the other kids visited the zoo and had fun. He remembered his mother's words. Robbie was sad all the way back home. That day, he decided he will never play in the dirt and will stay clean. Now you know. That's great. I am proud of you. Students, what we have learned from this story? I will tell you some good habits about cleanliness. हम सब अच्छी सेहत चाहते हैं. So, healthy रहने के लिए हमें अपनी बॉडी को क्लीन और कुछ हाइजीन हैबिट्स को फॉलो करना पड़ता है. We will fall ill if we don't follow good hygiene habits. अगर हम hygiene habits को फॉलो नहीं करेंगे तो हम बीमार पड़ जाएंगे और हमें medicines लेनी पड़ेगी. इसलिए हमें अपनी body को clean रखना चाहिए. So, how can we keep our body clean? So, मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपनी बॉडी को कैसे क्लीन रखना है. वी कैन कीप आवर बॉडी क्लीन बाय फॉलोइंग गुड हाइजीन हैबिट्स. ओके, सो इन दिस वीडियो आई विल टेल यू. फर्स्ट ऑफ ऑल, ब्रशिंग अ टीथ ट्वाइस अ डे. आपको दिन में दो बार दांतों को ब्रश करना चाहिए. टेकिंग अ बाथ एवरी डे. आपको रोज साबुन से नहाना चाहिए ताकि जितना भी बैक्टीरिया है वो रिमूव हो सके. कॉम्बिंग आवर हेयर विद अ क्लीन कॉम्ब और ब्रश. ब्रश के साथ और कॉम्ब के साथ आपको अपने हेयर्स को कॉम्ब करना चाहिए. क्लिमिंग और ट्रिमिंग आवर नेल्स शॉर्ट. जितना जल्दी हो सके आपको अपने नेल्स काटने चाहिए. Washing your hands before each meal.
खाना खाने के बाद और पहले हैंड्स को वॉश करना चाहिए. रिंजिंग अवर माउथ आफ्टर ईच मील. खाना खाने के बाद आपका जितना भी खाना आपके मुंह के अंदर दांतों में होता है आपको उसे बाहर निकालना चाहिए. वॉशिंग अवर हैंड्स विद सोप आफ्टर गोइंग टू द टॉयलेट. टॉयलेट जाने के बाद साबुन के साथ हाथों को साफ करना चाहिए. फ्लशिंग द टॉयलेट आफ्टर यूजिंग इट. ये बहुत ज़रूरी है कि जब आप टॉयलेट जाते हो तो टॉयलेट को फ्लश करना चाहिए. नॉट यूजिंग अ हैंकरचीफ यूज बाय अनदर पर्सन. अगर किसी और पर्सन ने रुमाल को यूज़ किया है तो आपने उसे यूज़ नहीं करना. यूजिंग अ क्लीन एंड ड्राई टॉवल टू वाइप अवर सेल्फ्स आफ्टर अ बाथ. आपको डेली नीट एंड क्लीन टॉवल यूज़ करना चाहिए. यूजिंग अ सॉफ्ट कॉटन ईयरबड टू क्लीन द ईयर्स. अपने कानों की सफाई करने के लिए आपको सॉफ्ट कॉटन ईयरबड मार्केट से मिल जाते हैं, वो लेने चाहिए. यू शुड नॉट पिक योर नोज़, कीप योर नोज़ क्लीन. ओके, तो आपको अपने नोज़ को भी डेली बेसिस पर क्लीन करना चाहिए. ऑल्सो वी मस्ट नॉट अलाउ डर्ट टू रिमेन इन द हाउस. अ डर्टी हाउस इज़ अ प्लेस वेयर जर्म्स लिव एंड ग्रो. जर्म्स कैन मेक यू फॉल इल, सो कीप योर हाउस क्लीन. अपनी सफाई के साथ साथ हमें अपने घर को भी क्लीन रखना चाहिए. घर में डस्ट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर घर में डस्ट होगी तो बहुत सारे जर्म्स घर में रहेंगे और उससे ज़्यादा जर्म्स पैदा होंगे. स्नीज इन टू अ हैंकरचीफ, कवर योर माउथ व्हेन यू कफ. अगर आपको कफ है, खांसी है, तो आपको हैंकरचीफ के साथ अपने नोज़ को कवर करना चाहिए. अदरवाइज जर्म्स फ्रॉम द स्नीज एंड कफ कैन मेक समवन फॉल इल. नहीं तो जो आपके जर्म्स हैं वो किसी दूसरे को भी इल कर सकते हैं, बीमार कर सकते हैं. So students, you use always handkerchief while sneezing. These are some good hygiene habits which will keep your body clean and healthy. ये कुछ अच्छी बातें हैं जो आपकी बॉडी को क्लीन और सेहतमंद बना सकती हैं. इसके साथ साथ एक्सरसाइज करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि एक्सरसाइज आपके दिमाग को और आपके शरीर को तंदुरुस्त बनाती है. सो एट द एंड ऑफ द डे गेट अ गुड नाइट स्लीप. अगर आप एक्सरसाइज करते हो तो रात को आपको अच्छी नींद आती है. सो स्टूडेंट्स, रेस्ट वी गेट फ्रॉम स्लीपिंग वेल एट नाइट कीप्स अस हेल्थी टू. अगर आप अच्छी नींद लोगे इससे भी आपकी सेहत को बहुत फ़ायदा होगा, आप सेहतमंद रहोगे. रिवाइज एंड रिमेंबर टू स्टे हेल्थी, नीड टू कीप क्लीन एंड फॉलो गुड हाइजीन हैबिट्स. वॉश योर हैंड्स. ओके, डेली एक्सरसाइज. वी नीड टू ब्रश आवर टीथ एंड टेक अ बाथ एवरी डे विद सोप. ओके, नेक्स्ट we need to follow other good hygiene habits every day. हमें अपने घर से भी डस्ट को रिमूव करना चाहिए. we also need to exercise to a healthy body and mind. next, sleep for at least 8 hours at night. you know very well 8 घंटे सोना बहुत ज़रूरी है. so students, I hope you will enjoy my video. Thank you for watching it.